ଆପଣ ପୁରା ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖୁଛନ୍ତି, କେତେ ସଂଖ୍ୟାରେ ଭକ୍ତ? ଇଏ ତ ପାଖାପାଖି ଆମେ ଯାହା ଆକଳନ କରୁଛୁ 20-30 ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ ଭକ୍ତମାନେ ଲମ୍ବା ଲାଇନ୍ରେ ଠିଆ ହୋଇଛନ୍ତି। ଯେହେତୁ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଅନେକ ସଂଖ୍ୟାରେ ଭକ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁ ଯାଇଛନ୍ତି, ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ଭିତରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଗହଳି ଚହଳି ରହିଯାଇଛି, ସେଥିପାଇଁ ଭକ୍ତଙ୍କୁ ଟିକେ ସାମୂହିକ ଭାବରେ ରଖାଯାଇଛି ଏବଂ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ପର୍ଯ୍ୟାୟ କାଇଁ ଭକ୍ତମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଛଡ଼ାଯିବ। ଇଏ ତମାମ ଦୃଶ୍ୟ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ଟିକେ ସେ ଦୃଶ୍ୟ ମଧ୍ୟ ଟିକେ ଦେଖାଇବାକୁ ଚାହିଁବୁ ଏବଂ ନିହାତି ଭାବରେ ଇଏ ପୁରା ତମାମ ଦୃଶ୍ୟ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଯେ ଅପେକ୍ଷା ରହିଛି। ସେ ଅପେକ୍ଷାର ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅନ୍ତ ଘଟିବାକୁ ଯାଉଛି ଏବଂ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଘନ କୁହୁଡ଼ିର ଆସ୍ତରଣ ହୋଇଯାଇଛି। ଏ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କୁ ଆପଣ ଟିକେ ଦେଖାଇବାକୁ ଚାହିଁବି, ଏ କୁନି କୁନି ପିଲା ମଧ୍ୟ ଆସିଛନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର କୁନି ଭକ୍ତ। ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଟିକେ ଦର୍ଶନ କରିବେ, ମନରେ ତ ବହୁତ ଇଚ୍ଛା ରହିଛି। ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲା ଯେତେବେଳେ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ଆସିଥାନ୍ତି, କାରଣ ସେମାନଙ୍କ ମନରେ ବହୁତ ଖୁସି ଥାଏ, ଆମେ ଘର ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ଯିବୁ, ପରିବାର ସହିତ ଯିବୁ, ଜଗା ଦର୍ଶନ କରିବୁ। କାରଣ ଆମେମାନେ ବି ଯେତେବେଳେ ଛୋଟ ହୋଇଥିଲୁ, ଆମମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟ ସମାନ ଇଚ୍ଛା ରହିଥାଏ, ବାପା ମାଆଙ୍କ ସହିତ ଟିକେ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ଯିବୁ, ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଟିକେ ଦର୍ଶନ କରିବୁ। ସମାନ ଏଇ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲା ଆସିଛନ୍ତି, ଏମାନେ ଆଜିର ଶିଶୁ, କାଲିର ଭବିଷ୍ୟତ। ମହାପ୍ରଭୁ ନିହାତି ଭାବରେ ଏମାନଙ୍କର ସମସ୍ତ ଇଚ୍ଛା ପୂରଣ କରିବେ ଏବଂ ଆହୁରି ଭକ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁଙ୍କର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ। ସାର୍ ଆପଣ ଓଡ଼ିଆ, ହଁ, କେଉଁଠୁ ଆସିଥିଲେ? ଚାନ୍ଦବାଲି ଚଡ଼ୁଆରୁ। ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଘନ କୁହୁଡ଼ି ପୁରା ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ପଡ଼ିଯାଇଛି, ଅସ୍ଥାୟୀ ସେଡ୍ ଅଛି ମୁଣ୍ଡ ଉପରେ, ଏତେ କଷ୍ଟ ହେଉନି, କିନ୍ତୁ ମନ ଡାକିଲାଣି ଯିବାକୁ ଜଗାକୁ ଦେଖିବା। କିନ୍ତୁ ବନ୍ଦ ତ ଅଛି, କେତେବେଳେ ଖୋଲିବ ଅପେକ୍ଷା କରି ରହିଛୁ ଆଉ। ଅପେକ୍ଷାରେ କେତେବେଳେ ଅନ୍ତ ଘଟିବ, କ'ଣ କରିବା? ଯେତେବେଳେ ଗେଟ୍ ଖୋଲିବ ଠାକୁରଙ୍କ ଦର୍ଶନ କରିବୁ। ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କୁ ନେଇକି ଆସିଛୁ ସ୍କୁଲ ପିଲାଙ୍କୁ, ସେ ଠାକୁରଙ୍କ ପ୍ରତି ଶ୍ରଦ୍ଧା ଭକ୍ତି ଅଛି ବୋଲି ସେଥିପାଇଁ ଚାଲି ଆସିକି ଠିଆ ହେଇଛୁ ଆଉ, ଠାକୁରଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିକି ଯିବୁ। ସକାଳ ଦର୍ଶନ କେବେ କରିଛନ୍ତି? ନାଇଁ, ସକାଳ ଦର୍ଶନଟା ବୋଧେ ଏଇଟା ମୋର ପହିଲି, ଏଇଟା ପ୍ରଥମ ପ୍ରଥମ ଅନୁଭବ। ଗୋଟେ ଭଲ ରହିବ, ମାଗିବା ପରେ କ'ଣ, ଖାଲି କେବଳ ଠାକୁରଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିକି ନିଜର ଦୁଃଖ ଜଣାଇବା କଥା, ଆଉ ନିଜର କର୍ମ ଯଦି ଠିକ୍ ଥିବ ସବୁ ଠିକ୍, ଆଉ ମାଗିଲେ କ'ଣ ଆଉ ସେ ଦେବି? ଯଦି ଆମ କର୍ମ ଖରାପ ଥିବ ଆଉ ସେ କେଉଁଠୁ ଆଣିବି? ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ସମସ୍ତ ଭକ୍ତ ଏବଂ ଇଏ ପୁରା ତମାମ ଦୃଶ୍ୟ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଭକ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁଙ୍କର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବାକୁ। ଏବଂ ଇଏ ଯେଉଁ ଦୃଶ୍ୟ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଘନ କୁହୁଡ଼ି ତ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଆସ୍ତରଣ କରିଯାଇଛି, ଆଚ୍ଛାଦିତ ହୋଇଯାଇଛି, କିନ୍ତୁ ସମସ୍ତଙ୍କର ସେ ଗୋଟିଏ ଇଚ୍ଛା ରହୁଛି, କେତେ ଶୀଘ୍ର ଏମାନଙ୍କୁ ଛଡ଼ାଯିବ। ଅସ୍ଥାୟୀ ବ୍ୟାରିକେଡ୍ ବାହାରେ ଏମାନେ ଯେଉଁ ରହିଛନ୍ତି, ଏମାନଙ୍କୁ କେତେ ଶୀଘ୍ର ଛଡ଼ାଯିବ, ଏମାନେ ଧାଇଁଯିବେ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର, ଅରୁଣସ୍ତମ୍ଭକୁ ସ୍ପର୍ଶ କରିବେ, ଅରୁଣସ୍ତମ୍ଭକୁ ପ୍ରଣିପାତ କରିବେ, ଅରୁଣସ୍ତମ୍ଭକୁ ପ୍ରଣାମ ଜଣାଇ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ସିଂହଦ୍ୱାର ଗୁମୁଟ ଦେଇ ପତିତ ପାବନଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରି ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ଭିତରକୁ ଯିବେ। ଏବଂ ଇଏ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଦର୍ଶନ କରିବେ ରତ୍ନ ସିଂହାସନରେ, ସମସ୍ତ ମନମାଂଛା ପୂରଣ ହୋଇଯିବ। ଇଏ ତମାମ ଦୃଶ୍ୟ ଆପଣ ପୁରା ଦେଖୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଆମେ ମଧ୍ୟ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବାକୁ। ସାର୍ କାହା ସାଏ ହେଁ? ଭୁବନେଶ୍ୱର। ଭୁବନେଶ୍ୱର ଓଡ଼ିଆ ଆପଣ, ହଁ, ଇଏ ସକାଳୁ ସକାଳୁ କେମିତି ଗୋଟେ ଇଚ୍ଛା ହେଲା ପୁରୀ ଆସିବି ହେରି, ଦର୍ଶନ କରିବି, ଥଣ୍ଡା ପାଗ ତ ପଡ଼ିଛି, ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କୁ ଦେଖିବା ଗୋଟେ ଇଚ୍ଛା ହେଲା, ଆସିବା ପାଇଁ ପଳେଇ ଆସିଲୁ। ବହୁତ ଆଗ୍ରହ ଅଛି, ଅଧଘଣ୍ଟା ହେଇଗଲାଣି। ଆଜ୍ଞା, ଇଏ ପୁରା ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ଆପଣ ଶୁଣୁଥିଲେ, ସମସ୍ତଙ୍କର ତ ମନ ବ୍ୟାକୁଳ ହେଲାଣି ଏବଂ ବିଶେଷ କରି ଯେଉଁ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲାମାନେ ରହିଛନ୍ତି, ମୁଁ ମଧ୍ୟ ସେ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କର ଟିକେ ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖାଇବାକୁ ଚାହିଁବି। ନିହାତି ଭାବରେ ସେମାନେ ପରିବାର ସହିତ ଆସିଛନ୍ତି, ମହାପ୍ରଭୁ ଟିକେ ଦର୍ଶନ କରିବେ। ଏ ତମାମ ଦୃଶ୍ୟ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଆଉ କିଛି ସମୟରେ ଅପେକ୍ଷା ରହିଛି, ଭିତରେ ଯେହେତୁ ପ୍ରବଳ ଗହଳି, ଭିତରେ ଅନେକ ସଂଖ୍ୟାରେ ଭକ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁମାନେ ମଧ୍ୟ ଠିଆ ହୋଇଛନ୍ତି, ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରୁଛନ୍ତି ରତ୍ନ ସିଂହାସନରେ। ସେଥିପାଇଁ କିଛି ସମୟ ପାଇଁ ଦର୍ଶନ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଭକ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ଛଡ଼ାଯାଉନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ସେ ଅପେକ୍ଷା ଅନ୍ତତଃ ଘଟିବ। ଏବଂ ଯେଉଁ ଲମ୍ବା ଲାଇନ୍ରେ ଠିଆ ହୋଇଛନ୍ତି, କିଛି ବାଧକ ସାଜୁନି ବୋଲି ଅନେକ ଭକ୍ତ କହୁଛନ୍ତି, ଅନେକ ଭକ୍ତ କହୁଛନ୍ତି ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ସାମାନ୍ୟ ସୁଧାର ଆସିବା କଥା, କିନ୍ତୁ ଅପେକ୍ଷା ଯେଉଁମାନେ କରିଛନ୍ତି ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ସାନ୍ନିଧ୍ୟ ସେମାନେ ନେଇଛନ୍ତି, ଏବଂ ସେ ଅପେକ୍ଷାରେ ହିଁ କହିପାରିବା ଗୋଟେ ଭଲ ଅନୁଭୂତି ରହିଥାଏ ମହାପ୍ରଭୁଜୀଙ୍କ, ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଦର୍ଶନ କରିବାକୁ। ଇଏ ତମାମ ଦୃଶ୍ୟ ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଆମେ ଚେଷ୍ଟା କରିବୁ ଆହୁରି ମଧ୍ୟ କିଛି ଲୋକଙ୍କର ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ନେବାକୁ, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଟିକିଏ ମୁଁ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ସିଂହଦ୍ୱାର ବାହାର ବ୍ୟାରିକେଡ଼୍କୁ ଟିକେ ଯିବି, ତା'ର ମଧ୍ୟ ଟିକେ ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖାଇବି, କିଭଳି ଭାବରେ ଭକ୍ତ ଶ୍ରଦ୍ଧାଳୁମାନେ ସମର୍ପଣ ମନୋଭାବ ରଖିଛନ୍ତି। ଯେଉଁ ଭଜନ କୀର୍ତ୍ତନ ମଣ୍ଡଳୀ, ଯେଉଁ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦର ଆସର ଜମାତି ମହାପ୍ରଭୁ ପତିତ ପାବନଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ, ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଗୀତ ଗୋବିନ୍ଦ ଆରମ୍ଭ କରିସାରିବେଣି। ଏବଂ ଦେଖାଇବାକୁ ଚାହିଁବି
बाहर को जाए कैमरा पर्सन को श्रीक्षेत्र परिवेश आकाशर परिवेश देखा चाहिए किभली रही शीत थंडा काकर कुहुड़ी परिवेश ये जहाँ आपण देखुं संपूर्ण रूपे कुहुड़ी हो जाए पूरा दृश्य टिके देखा चाहिए बोध हुए दृश्यमान हो नीलचक्र निश्चित भाव ये निरा दृश्य ये पूरा निरा दृश्य आप देखुं संपूर्ण रूपे कुहुड़ी कुहुड़ी आच्छादित हो जाए श्रीमंदिर नीलचक्र स्पष्ट रूपे दृश्यमान हो पतित पवन बाना देखा जाऊना ये पूरा श्रीक्षेत्र परिवेश टिके भिडोग्राफर को कही पूरा टे आकाशर दृश्य देखे संपूर्ण रूपे घन कुहुड़ी आस्तरण यारी भितर महाप्रभु को दर्शन करार इच्छा ये कौटना कौटी भक्त को टाणी आनी थाए जोभली भाव में कहती भक्त को टाणी आनी थाए महाप्रभु को टे दर्शन किभली भाव में करेंगे सका सका ये टिके आपण से दृश्य देखुं ये सिंहद्वार अंचल दृश्य संपूर्ण रूपे कुहुड़ी हो जाए मुह को मुह देखा जाऊना किंतु श्रीक्षेत्र गहली चहली प्रत्येक दिन गहली चहली मुझे जो भाव में सूचना देती ये आज गहली चहली नुह कि गत काली नुह कि आसंता का गहली चहली हेना ये वर्ष को 365 दिन वर्ष को 12 मास महाप्रभुंकर द्वारे महाप्रभुंकर द्वारे समस्त भक्त श्रद्धा मान आगमन होता है उद्देश्य तो गोटे रही था चर्म चक्षुरे महाप्रभु को दर्शन करेंगे मुझे डाण पटर दृश्य कह देखा संपूर्ण आकाशर परिवेश देखुं पूरा पूरी घन कुहुड़ी आस्तरण एवं जमी कहती यही कुहुड़ी आस्तरण थंडा काकर कुहुड़ी मध्य महाप्रभु को दर्शन करार इच्छा निश्चित जो अनुभूति भक्त साधारण माने नेबे जो माने विशेषकर प्रथम थर पर श्रीमंदिर आसुचंती जो अनुभूति से माने नेबे निश्चित से अनुभूति से मानकर गोटे नियारा रहिबो कारण महाप्रभु को दर्शन करेंगे सका सका रत्न सिंहासन में महाप्रभु को जो नीतिकांति चल थी से नीतिकांति को दर्शन करेंगे कारण ये चलती कहींपर ये महाप्रभुकर मानवीय लीला खेल ठीक जो भाव मानव व ठीक जो भाव भाव जड़े मनीष तार दैनंदिन नित्यकर्म करें महाप्रभु श्री जगन्नाथ मध्य ठीक से भाव दैनंदिन नित्यकर्म कर समस्त सेवायत मैंने जो रही महाप्रभु सेवा पूजा जो मैंने नियोजित होती महाप्रभुंर तमाम नीतिकांति संपादित करते अत्यंत श्रृंखलित भाव में अत्यंत समर्पण मनोभाव नहीं करता श्रीक्षेत्र जो रही 12 मस तेर जात्रा निहत भाव में श्रीक्षेत्र 12 मस तेर जात्रा अनुष्ठित होता है ये पूरा पुनर्व टे पतित पवन टे दर्शन करदे अगणित दर्शक को पुनर्वर मध्य कह टे पतित पवन दर्शन करेंगे ये पूजा पंडा सामंत अच्छा आज जेहेतु मंगलवार रही बारपटिया घोड़ लगी महाप्रभु को सामान पतित पवन को घोड़ लगी करूजा पंडा सामंत मंगल आरती संपन्न कर पतित पवन से दिव्य दुर्लभ दर्शन जो भक्त श्रद्धा मैंने सिंहद्वार ब्यारिकेड बाहर रही थे निहाती भाव से दिव्य दुर्लभ दर्शन पतित पवन मंगल आरती निहाती भाव कर सानिध्य पाई सकाटी तो निश्चित भल घटिबो एथिरे कौनसी दुईमत नाई कारण महाप्रभु ठारु ही आरंभ करिया कथा महाप्रभु चिंता करिबा सकाळ सकाळ महाप्रभु को स्मरण करिबा निहाती भाव दिन टी अत्यंत भल कटिथाए टिके दृश्य देखा चाहिए कि श्रीमंदिर भितर संपूर्ण भक्त श्रद्धा भिड़ जमी 22.5 उपर भक्त श्रद्धा मैंने ठिया होती आपड़ देखुं जेहेतु कि समय पर सामूहिक दर्शन व्यवस्था भक्त टिके बंद करहेतुक भिड़ जेहेतु जमी जहाँ सूचना आसी पहुँचुची भितर महाप्रभुंर मंगल आरती होना एवं आज से मंगल आरती को दर्शन करेंगे रत्न सिंहासन भक्त श्रद्धा मैंने जेहेतु असंभा भिड़ जमी से भक्त को सामान्य रोक एवं पूरा सिंहद्वार अंचल दृश्य देखा चाहिए गुरुत्वपूर्ण सूचना होची भितरे श्रीमंदिर भितरे रत्न सिंहासन में मंगल आरती होना एवं जो मंगल आरती को देखापी एत भिड़ रही है जो मंगल आरती सानिध्य नापी एत भिड़ रही है से अपेक्षार आ कि समय पर अंत घटव ये आपण पूरा दृश्य देखुं बोध हुए मुह को मुह देखा जाऊना किंतु तार भितर श्रीमंदिर सिंहद्वार बाहर को आम जीव जो गीत गोविंद आसर जमी तार टे दृश्य देखू एवं भक्त श्रद्धा मैंने पतित पवन को सिंहद्वार बाहर दर्शन कर दृश्य देखिपुर थे आपण महाप्रभु को टे दर्शन करेंगे महाप्रभु को टे सका सका देखिए कारण ये मैंने जो मैंने सिंहद्वार ब्यारिकेड बाहर जो भक्त मैंने अच्छा
से माने तो पतित पावन से दिव्य दुर्लभ आलती को दर्शन कर सारी किंतु जिते दर्शन कले भी मन बुझी न थाए ये पूरा जन देखुं विदेशी भक्त पतित पावन को आगे लीन हो जाते हाथ में माली गड़ौंती पूरा देखुं पतित पावन को एक लय महाप्रभु को स्मरण करण जमी पूर्वर कहूली श्रीजगन्नाथ महाप्रभु जगन्नाथ संस्कृति परंपरा सारा विश्व प्रचार प्रसार हो मंदिर प्रशासन पक्षर हो कि जो गवेषक मानते से मैंने जो रही प्रत्येक नीतिकांति महाप्रभुंर एवं जो जानी यात्रा रही तारी उपर जो विस्तृत बरणी दिखती कारण विश्वर प्रत्येक कोण अनुकोण में ओडिया भक्त निहाती भाव में रही थे तो निश्चित भाव में विश्व महाप्रभु होती जेहेतु आराध्य ठाकुर 4.5 कोटी ओडिया तथा विश्ववासी हृदय ठाकुर प्राणकेन्द्र से महाप्रभुंर समस्त महिमा महाप्रभुंर समस्त गाथा निहाती भाव में विश्व प्रचार प्रसार हो पारे ये तमाम दृश्य सिंहद्वार ब्यारिकेड अंचल दृश्य आम टे प्रतिक्रिया नहीं जा चेष्टा करवा अजी ये कहाँ से आए हैं आप? हम लोग कलकत्ता से आए। कलकत्ता से आए तो अंदर क्यों नहीं जा रहे हैं दर्शन करने के लिए? ना यहीं से दर्शन करेंगे? नहीं जाएंगे अंदर, अभी थोड़ा लाइन बंद है ना, इसीलिए लाइन लगा हुआ है, उसके बाद ज्यादा भीड़ है अंदर, इसीलिए लाइन बंद है। अंदर के मंगल आलती जो महाप्रभु जी का अब थोड़ी देर बाद होगा, आप वो दर्शन करेंगे? हाँ हाँ। ये कितना उतावला हो रहा है मन दर्शन करने के? हाँ बहुत उतावला हो रहा है, अभी मन हो रहा है की दौड़ के चले जाए। ख्याल आया कोलकाता से आएंगे पूरी महाप्रभु जी का दर्शन करेंगे, ये सडन कोई प्लान क्या या बुलावा आया महाप्रभु जी का? बुलावा आया मन हो रहा था, मन का अंदर हो रहा था कि जगह मंदिर जाएंगे मंदिर जाएंगे मंदिर जाएंगे, तो अचानक बन गया प्रोग्राम। ये कितने बार आप मंदिर आए हैं पहले? 4-5 बार। कैसा अनुभूति रहा होगा? मेरा तो बहुत अच्छा अनुभूति था, मैं पहले भी बहुत अच्छा अनुभूति हुआ है, अभी भी हुआ है, बहुत कुछ मिला है मेरे को यहाँ से। आप थोड़ा हमारे साथ शेयर कीजिए जो आपने महाप्रभु जी का कृपा पाया है, क्या महाप्रभु जी का कृपा पाए, क्या मनोवांछा मनस्कामना पूरी हुई है? मनस्कामना तो हुआ ही है, ऐसे मैं एक बार सोचे थे 14 साल पहले कि मंदिर आएंगे, अचानक मेरा पैर में बहुत ज़्यादा पेन शुरू हो गया, इतना पेन शुरू हुआ कि मैं आने लायक नहीं थे। अचानक सबको मेरे को बोला कि कैसे जाओगे, तुम चल नहीं पा रहे हो, मैं पेन किलर खाते जा रहा है, प्रभु जी को बोल रहा कि भगवान जी मेरे को लेके चलिए, तो आए हैं हावड़ा स्टेशन किसी तरह आए हैं यहाँ। सबको बोल रहा लंगड़ा नहीं जा पाएंगे, हम सीढ़ी में पैर दिए हैं, अचानक मेरा पेन चला गया। पूरा दर्शन वर्शन करके जब बाहर आए तब मेरा हस्बैंड पूछा तुम्हारा पेन क्या हुआ, हम तो उधर गायब हो गया, गायब हो गया, मेरा दिमाग में ही नहीं था कि मेरा पैर में पेन है। सच है, एकदम सच बात। फिर निकल के आए, जब बाहर आए तो इन्होंने पूछा तुम्हारा पेन क्या हुआ, हम भी आश्चर्य हो गया, पेन क्या होगा, बाहर आए पेन शुरू हो गया, डॉक्टर ने ठीक नहीं कर पाए हैं, वो महाप्रभु जी की कृपा से ठीक हो गया। हाँ वहाँ उसके बाद जाके बीच में बैठे तब पेन था, अचानक एक आदमी आया आके बोलता माता जी पैर मालिश कीजिए पेन खत्म हो जाएगा। आना हो जाएगा बाबा जी, बोला हाँ, बैठ के तेल लगाए, 10 रुपया मांग रहा था, मेरे पास चेंज नहीं था, हस्बैंड साथ में नहीं था, हम बोला कि थोड़ा सा रुकिए, हस्बैंड गया है देंगे, बोले ठीक है हम घूम के आते हैं। उसके बाद दो आदमी आया है नहीं, उनसे मिले भी नहीं, मेरा पेन खत्म। शायद महाप्रभु जी आए थे? हाँ तो आए तो थे, मेरा तो विश्वास है अभी जनता निश्चित। आपका तबीयत हमेशा सुस्त रहे ये हम कामना करते हैं। ये पूरा दृश्य देखुचे आम टे सिंहद्वार बाहर को जी सेठे अनेक भक्त जोड़ी हे आम सहित प्रतिक्रिया नवा कि भाव में सका सका दर्शन करार गोटे अनुभूति रही थाए इच्छा रही थाए आम प्रतिक्रिया नवा। हाँ आप ओडिया या हिंदी? हिंदी। हिंदी कहाँ से आए हैं आप? हम राजस्थान श्री गंगानगर से। तो वो पूरी टीम आई हुई थी उनके साथ खड़े थे, हम बाहर खड़े थे कि हम दर्शन नहीं करेंगे बाहर से ही करेंगे, लेकिन बच्चे लोग सब गए हुए थे अंदर 6 घंटे से, लेकिन यहाँ एक हमारे परम मित्र पुजारी जी हैं
तो हमने उनको फ़ोन किया कि हमारे को दर्शन करना है, तो हमें बोले कि पहले क्यों नहीं बताया। तो बच्चे लोग सब गए हुए थे, हम उधर से उन्होंने फ़ोन किया, हम पश्चिमी द्वार से होकर और महाराज जी ठाकुर जी के दर्शन कर आए।